पहला पॉइंट ये होने वाला है, अगर आपकी बाइक भी इस तरीके का स्क्रीचिंग नॉइज़ प्रोड्यूस कर रही है, इस नॉइज़ को हटाने के लिए आपको आपकी बाइक का टायर का अलाइनमेंट चेक कर लेना चाहिए। उस अलाइनमेंट की वजह से हो सकता है एक साइड का ब्रेक पैड टच होकर चल रहा हो। अगर वो भी अलाइनमेंट सही है, उसके बाद भी इस तरीके की नॉइज़ आ रही है, तो आपको ब्रेक की जो सिंगल पिस्टन फ्लोटर टाइप के जो ब्रेक है, उसकी पिन को चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि वो डिस्क जो है उस पे फ्लोट होकर चलता है, और अगर उसमें ग्रीसिंग इम्प्रॉपर होगी तो आपका जो पिस्टन है उस तरीके से फ्लोट नहीं हो पाएगा प्रॉपर्ली, और एक साइड का ब्रेक पैड हमेशा डिस्क पे टच होकर चलेगा। उस वजह से इस टाइप की नॉइज़ आ सकती है। और अगर इसके बाद भी आपकी बाइक में इस तरीके की नॉइज़ आ रही है, तो आप आपके ब्रेक पैड्स को निकाल के एमरी पेपर पे घिस सकते हैं, क्योंकि उस पे एक मेटल की लेयर आ जाती है। उस मेटल की लेयर आने की वजह से डिस्क पे वो मेटल स्क्रब करता है, और स्क्रबिंग इस तरीके की नॉइज़ प्रोड्यूस करता है। ऐसी नॉलेजेबल वीडियोज़ के लिए आप मुझे फॉलो एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है।